5 फुट 6 इंच की जो भैंस है, अगर मैं बताऊं आपको, आप दूर से देख पा रहे हैं। अगर मैं अपनी हाइट से बात करता हूं, लगभग मेरी हाइट से भी अगर मैं बात करता हूं 1-2 इंच शायद ऊपर जा रही है। बहुत ही बढ़िया, बहुत सुंदर पशुधन है। जय हिंद किसान भाइयों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके खुद के चैनल किसान जंक्शन पर। एक कहावत है, देशों में देश ऋण है, जहां पर दूध दही का खाना। अगर बात करते हैं कि यहां पर जो एक महिला पशुपालन कर रही है और इनकी जो यहां पर भैंस है, आप देख पा रहे हैं, फर्स्ट प्राइज लेकर आई है, पहला इनाम जीत कर आई है, जो कि भिवानी हरियाणा से बिलोंग करते हैं। हम जानते हैं कि कैसे इसका पशुपालन में उनको रुचि कैसे आई और कैसे इसका देखभाल करते हैं, क्या कारण है इसके पीछे, क्या राज है, क्या सीक्रेट है कि आज इनकी भैंस जो है फर्स्ट आई है। इसकी मिल्किंग कैपेसिटी क्या है, ये कितना टाइम क्या, इसके बारे में हम इनसे जानकारी लेते हैं। नमस्कार मैम, एक बार आप छोटा सा परिचय दे दीजिए जो किसान भाई हमें देख रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मेरा नाम सुमन है जी, भिवानी डिस्ट्रिक्ट से, गांव बरसी जी। हाँ जी। इस भैंस के बारे में कुछ बताइए, कितने टाइम की है, कितने मिल्किंग कैपेसिटी है इसकी? ये भैंस है जी, 4 साल इसकी उम्र है और पहली बार ब्याई है। दूध रिकॉर्डिंग 18.5 लीटर है जी। हाँ जी। 18.5 लीटर की दूध रिकॉर्डिंग है इस भैंस की, जो यहाँ पर मैम बता रहे हैं। इसके अलावा क्या खासियत, आप जैसे हम देख पा रहे हैं आपकी भैंस ने यहाँ पर जो है पहला इनाम जीता है, ऐसा क्या आप इसे खिलाते हैं जो दूसरे किसान भाइयों को आप कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहें, इनके बारे में क्या मैसेज देना चाहेंगे? हाँ जी, वैसे तो इसको कोई खास नहीं, नॉर्मल ही सारा है और फीड मैं घर तैयार करती हूँ जी। हाँ जी। इसका फीड आप खुद घर पे तैयार करते हैं, तो उस जो सीक्रेट है फीड का एक बार बता दें, क्योंकि पूरे देश से किसान भाई देखते हैं, उन्हें भी थोड़ा सा इसके बारे में नॉलेज हो जाए तो वो भी कुछ ना कुछ फायदा आपसे उठा सके। हाँ जी, फीड में ये है जी, इसका सहयोग मेरे बहनोई है, यूनिवर्सिटी में डॉक्टर हैं, डॉक्टर नरेंद्र मान। उन्होंने बताया हमें, मैं फीड घर तैयार करो, जैसे मक्का, सोयाबीन, चना और बाजरा और गेहूँ, उनको साथ मिक्स करो और वो फीड दो इनको। हाँ जी, बहुत ही जरूरी, जो किसान भाइयों जो समझने लायक बात है कि फीड खुद घर पे तैयार करते हैं। वो फीड फॉर्मुलेशन क्या है उसके बारे में, जैसे अगर मैं बताया मैम ने आपको कि मक्का, सोयाबीन वगैरह जो भी आप उसको घर में मिक्स करके, लेकिन सबसे जरूरी बात कि फीड घर पर तैयार करो, जो एक बहुत जरूरी मैसेज है। क्योंकि अक्सर क्या होता है, जब हम बाजार से फीड लेते हैं और घर की फीड तैयार करते हैं, दोनों में जमीन आसमान का फर्क होता है। जो बाजार से फीड लेते हैं, मैं किसी कंपनी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, वो कुछ ना कुछ उसमें मिक्सिंग वगैरह करके दे देते हैं। इसके अलावा जो घर की फीड है उसमें आपको प्योरिटी मिलेगी। इसके अलावा आप उसको और क्या मैसेज कन्वे करना चाहेंगे किसान भाइयों को? नहीं जी, इसके अलावा तो क्या है, इसकी माँ मैंने घर तैयार की है। माँ बिल्कुल अच्छी है, इससे इसकी बेटी और भी अच्छी है और इसका एक भाई है, वो भी मैंने ऐसे ही तैयार किया है। वो आज अलाउड नहीं था, मेले में नहीं लेके आते। हाँ जी, मेरे घर ही। इसकी माँ का नाम रानी है और ये रूबी है। हाँ जी, माँ की मिल्क रिकॉर्डिंग है 26 किलो जी। हाँ जी, 26 किलो जो है इसकी माँ की मिल्क रिकॉर्डिंग है। अगर बात करते हैं, इसका नाम रूबी है। भैंस की हाइट की बात करते हैं दोस्तों, आप इसके अगर शरीर की बात करते हैं, आप इसके साइज के बारे में कुछ बताएं मैडम प्लीज। इसके ब्याने से पहले थी हाइट 5 फुट 4 इंच, अब 5 फुट 6 इंच है इसकी, ब्याने के बाद, बच्चा देने के बाद। हाँ जी। इसके अलावा आपने मुर्रा भैंस का ही चुनाव किया, ऐसा क्या है? क्योंकि पशुपालन के अंदर बहुत सारे ऑप्शन है, हम देसी गाय की तरफ जा सकते हैं, एचएफ की तरफ जा सकते हैं गाय में, या और भी बहुत सारे विकल्प हैं, तो आपने पशुपालन में मुर्रा भैंस को ही क्यों चुना? मेरे पास 2 गायें हैं जी, साहिवाल की और मुर्रा भैंस हैं। मेरे पास लगभग 8-10 भैंस हैं और 2 गायें हैं। हाँ, सभी मुर्रा है। हाँ जी, हाँ जी। तो बहुत बढ़िया तरीके से मैम यहाँ पर जो है इसके लिए काम कर रही हैं। खास तौर पे ये अगर मैं बात करता हूँ, मिसाल है, एग्जांपल है उन सब महिलाओं के लिए जो कहती है मैं कुछ नहीं कर सकती। क्योंकि यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ इस पूरे कैंपस में अकेले अपने प्रतिद्वंदी के साथ लेडी पावर खड़ी है और फर्स्ट इनाम लेकर आई है। बहुत बधाई के पात्र है, मैं इनको बहुत बहुत बधाई देना चाहूंगा। किसान भाइयों, पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। 5 फुट 6 इंच की जो भैंस है, अगर मैं बताऊँ आपको, आप दूर से देख पा रहे हैं। अगर मैं अपनी हाइट से बात करता हूँ, लगभग मेरी हाइट से भी अगर मैं